press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज सर्कल। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है एनवीएस एलडीसी का टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट से संबंधित जितने भी आपके प्रश्न हैं, डाउट्स हैं, वो सारे इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो जाएंगे। तो साथियों, जुड़े रहिए पूरे वीडियो के हमारे साथ। निश्चित तौर पर आपको ये वीडियो देखने के बाद काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। आप लोग जो ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं, ये एनवीएस का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसमें कुछ चीज़ें मेंशन की गई हैं टाइपिंग से संबंधित, जैसे कि स्पीड और केडीपीएच। साथियों, इसके लिए हमने एक अलग से स्लाइड बनाई है जिससे कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आए। आइए देखते हैं स्लाइड कौन सी हैं वो। साथियों, इन स्लाइड के माध्यम से मैंने आपको अच्छे से समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें हिंदी टाइपिंग की, तो हिंदी टाइपिंग में आपको 25 वर्ड पर मिनट के हिसाब से स्पीड चाहिए होगी। अगर वहीं हम लोग बात करें इंग्लिश टाइपिंग की, तो इंग्लिश टाइपिंग में आपको स्पीड चाहिए होगी 30 वर्ड पर मिनट। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर लिखा है 5 की डिप्रेशंस फॉर ईच वर्ड। साथियों, इसका मतलब यह हुआ कि आप जब 5 बटन दाबेंगे तब आपका एक वर्ड काउंट होगा। तो साथियों, आप लोग इस जो ये लाइन है, इसको मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूं। इससे पहले हम लोग देख लेते हैं केडीपीएच। केडीपीएच क्या होता है, इसके बारे में भी देख लेते हैं। साथियों, जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें ये केडीपीएच यहाँ पर मांगा गया है 10,500। 10,500 का केडीपीएच आपको चाहिए होगा इस टाइपिंग टेस्ट में। साथियों, आप लोगों को एक बात बता दें कि जो भी टाइपिंग टेस्ट होते हैं अन्य भर्तियों में, वहाँ पर इंग्लिश और हिंदी की जो केडीपीएच है वो अलग अलग होती है। लेकिन यहाँ पर जो नोटिफिकेशन दिया गया उसमें हिंदी और इंग्लिश में केडीपीएच का कोई अलग अलग मेंशन नहीं किया गया। डायरेक्ट उन्होंने यही लिख दिया 10,500 केडीपीएच चाहिए होगी। तो साथियों, हो सकता है कि आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट से पहले एक नोटिस देखने को मिल जाए एनवीएस की तरफ से, क्योंकि इन्होंने जो इनका नोटिफिकेशन है रिक्रूटमेंट का, उसमें टाइपिंग टेस्ट से संबंधित बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं दी है। जो जानकारी दी है हमने अपने इस वीडियो में मेंशन की है। तो हम उम्मीद करते हैं कि नोटिस एक टाइपिंग से पहले आपको देखने को मिलेगी। लेकिन आप लोगों के सामने जो ये चीज़ें हैं, आप लोग इसी के बेस पर अपनी टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट करिए। तो साथियों, बहुत से लोगों को केडीपीएच मालूम नहीं है, तो हम लोग जानकारी करते हैं केडीपीएच क्या होता है और की डिप्रेशंस भी क्या होते हैं। साथियों, जब आप लोग यहाँ पर पढ़ेंगे तो लिखा है केडीपीएच, जिसका फुल फॉर्म होता है की डिप्रेशन पर आवर। साथियों, ये पेट है, बाय मिस्टेक यहाँ पर होना चाहिए, पेट लिख गया है साथियों, तो आप लोग समझ जाइए की डिप्रेशन पर आवर। यानी दोस्तों, आप जो भी टाइपिंग टेस्ट देते हैं उसमें 1 घंटे में आपके द्वारा दबाई गई बटन, तो 1 घंटे में टाइपिंग टेस्ट अगर आप लोग दे रहे हैं तो 1 घंटे में 10,500 बार आपको स्ट्रोक मारने हैं। अगर हम लोग सरल भाषा में कहें, स्ट्रोक जो टाइपिंग भाषा में ये वर्ड इस्तेमाल होता है स्ट्रोक का, तो 10,500 स्ट्रोक आपको मारने पड़ेंगे। हालांकि साथियों, 1 घंटे कहीं टाइपिंग टेस्ट नहीं होता है, हमारा टाइपिंग टेस्ट होता है लगभग 10 मिनट का। तो 10 मिनट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आपका केडीपीएच होना चाहिए 1050। इतने स्ट्रोक आपको लगाने होते हैं एक टाइपिंग टेस्ट क्लियर करने के लिए। अब साथियों, एनवीएस ने ऐसा कुछ अपने नोटिफिकेशन में नहीं बोला है कि क्या 10 मिनट का इनका टाइपिंग टेस्ट होगा या 10 मिनट के 2 सेट होंगे, ये कुछ भी इन्होंने मेंशन नहीं किया है। तो साथियों, 10 मिनट से कम तो आपका टेस्ट होगा नहीं, तो आप लोग ये मानकर चलिए। और 10 मिनट के टेस्ट में आपको 1050 स्ट्रोक मारने पड़ेंगे। हालांकि साथियों, निश्चित तौर पर नोटिस जरूर आएगी टाइपिंग टेस्ट से संबंधित। बहुत सारे डाउट्स होते हैं कि बैक स्पेस काम करेगा कि नहीं करेगा, बैक स्पेस अलाउ है कि नहीं है। साथियों, आपको बता दें कि जो भी इस समय टाइपिंग टेस्ट हो रहे हैं उसमें इंग्लिश में बैक स्पेस बिल्कुल भी अलाउड नहीं होता। तो आप लोग उसी हिसाब से प्रैक्टिस करिए, बिना बैक स्पेस के आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो साथियों, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आपका जो की डिप्रेशंस है आपके, वो कैसे काउंट किए जाएंगे। नोटिफिकेशन में साफ साफ दिया है कि 5 की डिप्रेशन में एक वर्ड जोड़ा जाएगा आपको।
जैसे कि साथियों यहाँ पर लिखा है, एग्जाम्पल से हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर दिया गया है नॉलेज सर्कल इज एन एजुकेशन चैनल, प्लीज सब्सक्राइब। जैसे कि आपको ये सेंटेंस टाइप करना है इंग्लिश में, तो यहाँ पर आप लोग ये नहीं कह सकते हैं कि अगर हम आप लोगों से सिंपल पूछे कि ये कितने वर्ड हैं, तो आप लोग बिना जानकारी के यही बोल देंगे 1 2 3 4 5 6 7 8, ये 8 वर्ड हैं, और हम इसको टाइप कर देंगे तो 8 वर्ड हमारे काउंट हो जाएंगे। तो साथियों ऐसा बिल्कुल नहीं है, जब आप 5 स्ट्रोक मारेंगे तब आपका एक वर्ड काउंट होगा। ये एवरेज दिया गया है नोटिफिकेशन में, तो ऐसे टाइपिंग आपकी होगी। आइए दोस्तों देखते हैं कैसे आपकी एक काउंटिंग होगी। तो यहाँ पर जैसे नॉलेज लिखा है 1 2 3 4 5। जी हाँ साथियों, जो ये वर्ड दिया गया KNOWL, जब आप ये 5 स्ट्रोक में ये वर्ड आपके टाइप हो जाएंगे तो आपका यहाँ पर एक वर्ड काउंट हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम लोग टाइप करेंगे EDGE, इसके बाद C ले लेते हैं, तो यहाँ पर जब इतना आप लोग टाइप करेंगे तो यहाँ से यहाँ तक आपके 2 वर्ड टाइप हो जाते हैं। इसके बाद RCLE, और हम लोग यहाँ पर एक I ले लेते हैं, तो यहाँ पर आपके साथियों एक ये तीसरा वर्ड आपका हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम लोग SAN और EDU स्ट्रोक मारेंगे तो फिर से आपका ये चौथा वर्ड टाइप हो जाएगा। इस तरीके से आपके 5 स्ट्रोक जब आप लगाएंगे तो आपका एक वर्ड काउंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपकी टाइपिंग चलेगी। अगर आप लोग हिंदी से हैं तो इसी प्रकार से हिंदी से आपकी टाइपिंग चलेगी। जैसे कि यहाँ पर लिखा है यह चैनल सत्यता पर आधारित है, तो अगर हम लोग की डिप्रेशन इसका निकालेंगे तो यहाँ पर 1 2 साथियों यहाँ पर आपकी जो मात्राएं होती हैं उसके लिए भी आपको स्ट्रोक मारना पड़ता है, इसलिए आपका वो भी काउंट होता है। वह चय और ना, इसके बाद ना तक साथियों आपका एक वर्ड होगा। आपको यहाँ पर सीधे सीधे 2 वर्ड दिख रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये और चैन मिलाकर आपका यहाँ पर एक वर्ड काउंट होगा। या एक हो गया, हा एक स्ट्रोक हो गया, चा एक ही मात्रा एक स्ट्रोक हो गया, और ना साथियों इसको कुल मिलाकर एक वर्ड काउंट किया जाएगा यहाँ पर। लेकिन आपको यहाँ पर अगर आप लोग ऐसे ही देखें तो आपको सिंपल ही 2 वर्ड दिख रहे होंगे, ऐसा नहीं है। 5 स्ट्रोक मिलाकर आपका एक वर्ड तैयार होता है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी। साथियों अगला जो प्रश्न है आप लोगों का, बहुत से लोग पूछ रहे थे कि सर फॉन्ट इसमें कौन सा यूज किया जाएगा। तो साथियों आप लोगों को ये भी बता देते हैं कि नोटिफिकेशन में किसी फंड को मेंशन नहीं किया गया है। अगर आप लोग हिंदी मंगल पर कर रहे हैं या कृतिदेव पर कर रहे हैं तो आप लोगों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैक्सिमम जगह मंगल पर ही मांगी जाती हैं। तो अगर आप लोग मंगल पर टाइपिंग की प्रैक्टिस कर चुके हैं तो आप लोग उसी को कंटिन्यू करिए। अगर कृतिदेव पर कर चुके हैं तो उसी को कंटिन्यू करिए, क्योंकि साथियों आपको टाइपिंग से पहले जो नोटिस आएगा उसमें इतना टाइम दे दिया जाएगा कि आप कृतिदेव से मंगल पर जा सकते हो, मंगल से कृतिदेव पर आ सकते हैं। तो साथियों उसमें कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता मंगल और कृतिदेव पर। तो ये इस चीज़ से आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए। आप अपनी टाइपिंग जो है अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि साथियों रिजल्ट आपका बहुत जल्दी आ जाएगा। NVS की कोई भर्ती बहुत लेट नहीं खिंचती है, और रिजल्ट के 40 से 45 दिन के बीच में आपकी टाइपिंग कंडक्ट करा ली जाएगी। NVS जो होता है अपनी भर्ती में बहुत ही अवेयर रहता है और आपकी भर्ती जल्द से जल्द कंप्लीट कराने की कोशिश करता है। और साथियों आप लोगों को एक बात और बता दें, NVS की इस बार की वैकेंसी है वो भी कम है, तो इस कारण भर्ती में बहुत ज़्यादा लेट लपेट हमको नहीं देखने को मिलेगा। तो आप लोग अभी से, अगर आप लोग कट ऑफ के अंतर्गत आ रहे हैं, कट ऑफ का हमने वीडियो बना दिया, अगर आप लोगों के उतने नंबर आ रहे हैं तो आप लोग अभी से टाइपिंग की प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए और रेगुलर आप लोग टाइपिंग की प्रैक्टिस करिए। जो भी डाउट्स हैं आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम वीडियो बनाकर आपके डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करेंगे। और साथियों जैसे ही अगर टाइपिंग का नोटिस आता है हम आपको और जानकारी के साथ हाजिर होंगे इसी चैनल पर। इसलिए आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथियों आप लोगों को NVS LDC भर्ती संबंधित पल पल की अपडेट इस चैनल पर मिलती रहेगी, ऐसा हमारा दावा है। और इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। मैं आशा करता हूं कि हमारे द्वारा जो भी जानकारी आपको दी गई उनसे आप संतुष्ट होंगे। नॉलेज सर्कल ऑलवेज विथ यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।